हेलो दोस्तों। तो हम आप लोगों को आज चलिए 2 मिनट्स में टाइपिंग को कंप्लीट कैसे करें ये टाइपिंग करके बताने जा रहे हैं। तो देखिए टाइपिंग स्टार्ट किए हैं दोस्तों। यहाँ 2 मिनट का टाइमिंग हम ले लेते हैं। यहाँ से आईसो करके जो है वो टाइपिंग ऑन कर लेते हैं, स्टार्ट कर देते हैं। तो देखिए हम टाइपिंग को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो यहाँ से टाइपिंग देखिए जो है हम 2 मिनट्स का टाइम लिए हैं और ये टोटल पैराग्राफ हमको 2 मिनट्स में फिलअप कर रहे हैं टाइपिंग करके। तो देखिए स्टार्ट कर दिए यहाँ से। Of the great Greek writers, he is best known। तो इस तरीके से देखिए टोटल टाइपिंग हम करते चले जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए टाइपिंग हो रहा है। समथिंग अबाउट हाउ वी शुड live our lives, wrote thousands of these stories. Here are a few. The wolf in sheep's clothing। इसमें देखिए टोटल दोस्तों कैपिटल स्मॉल सब वर्ड है जो कि हम जो है टाइपिंग करते हुए चले जा रहे हैं। देखिए ये 2 मिनट में पूरा टाइपिंग फिलअप हमको करना है। देखिए अभी जो है 49 सेकंड का टाइमिंग बाकी है। हम टाइपिंग करते हुए देखिए चले जा रहे हैं। ठीक, हिज थॉट इट वुड बी हेल्प हिम गेट फूड मोर ईजली। देखिए कंप्लीट हो गया। फिर से पैराग्राफ है, फिर से हम टाइपिंग कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों। तो इस तरीके से टाइपिंग देखिए हम टोटल करते हुए चले जा रहे हैं। Into the pasture even the shepherd was fooled by his clever। तो टाइमिंग हुआ ओवर दोस्तों। तो देखिए हम नेक्स्ट करते हैं। तो यहाँ से नेक्स्ट करते ही देखिए स्पीड दिखा रहा है। नेट स्पीड 48 का स्पीड है। एक्यूरेसी हमारा 98 है, जो कि थोड़ा सा मिस्टेक हम कर दिए थे, नहीं तो 100 का 100 जाता। तो यहाँ से देखिए ग्रास स्पीड टोटल 48, टाइम यूज 2 मिनट का किए हैं। तो यहाँ से अगर हम प्रिंट सर्टिफिकेट निकालना चाहते हैं तो प्रिंट सर्टिफिकेट वगैरह निकाल सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये रहा। इसी तरीके से दोस्तों देखिए हम जो इसका सर्टिफिकेट वगैरह अगर देखना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।